हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, एक भाई का कमेंट आया था कि इस स्पीकर की वीडियो साउंड टेस्ट करके दिखाओ। तो आज मैं लेके आया हूँ इस स्पीकर की साउंड टेस्ट। आज इस स्पीकर को हम एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट करेंगे और इसको चलाकर देखेंगे कि इसमें से साउंड कैसी निकल के आती है, बेस कैसे निकल के आता है। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो में बने रहिए मेरे साथ, आपको पूरी जानकारी मिलेगी इसकी। तो मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, और मेरे चैनल पर पहली बार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, सपोर्ट करो मुझे। दोस्तों, आप सब सपोर्ट करोगे तभी मैं आगे बढ़ूंगा। दोस्तों, तो आज हम इसकी साउंड टेस्ट करेंगे। एक भाई का कमेंट आया था कि इसका साउंड टेस्ट का वीडियो बनाओ, तो आज मैं उस भाई के कमेंट पे साउंड टेस्ट का वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों, मुझे सपोर्ट करो। तो हम शुरू करते हैं। ये साउंड इसमें कनेक्ट कर लिया है, कनेक्शन पूरा तरह देखिए दोस्तों। अब हम इसको चलाएंगे और आपको दिखाएंगे कि इसमें से वॉइस कैसी आती है, बेस कैसा आता है, पंच कैसा निकल के आता है। तो आप प्लीज़ हेडफोन लगा कर सुनिए ताकि आपको पता चले कि स्पीकर कैसा साउंड देता है। तो आप लेना चाहे तो ले सकते हैं दोस्तों। अमेजोन पे भी मिलता है, फ्लिपकार्ट पे भी मिलता है। आप सब मेरे साथ वीडियो देखते हो तो आप सभी का मैं धन्यवाद करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों, चलो हम वीडियो शुरू करते हैं। आप प्लीज़ हेडफोन लगा लीजिए ताकि आपको पता चले कि इसमें से बेस कैसे आता है निकल के। तो हम शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों, ये एम्पलीफायर हमारा है, 300 वोल्टेज आउटपुट देता है। प्लीज़ दोस्तों, हेडफोन लगा लीजिए। दोस्तों, मैं इस पे कोई गाना प्ले नहीं करूँगा क्योंकि मेरे वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आता है, इसलिए मैं नॉन कॉपीराइट म्यूजिक बजा रहा हूँ। आप प्लीज़ सुन लीजिए, हेडफोन लगाइए, फिर पता चलेगा आपको कितना ये बेस देता है दोस्तों। देखिए, दोस्तों, ये पूरा हिल रहा है दोस्तों। ये बेस इतना दे रहा है, देखो देखो, देखो। आप प्लीज हेडफोन लगा लीजिए, आपको पता चले कि इससे बेस कितनी आती है। देखिए, पूरा हिल रहा है ये। देखिए, दोस्तों, ये हेवी बेस देता है। आप घर में दोस्तों लगाओगे, आपकी गाड़ी में ये स्पीकर लगाओगे तो गाड़ी में बहुत ही बढ़िया आपको आवाज़ देगा। ये बढ़िया देता है दोस्तों। दोस्तों, ये इसका मैंने साउंड टेस्ट आज किया। आपको पता चल गया होगा दोस्तों कि इसमें से आवाज़ कैसी आती है। देखो देखो देखो। बहुत ही बढ़िया है, ये आवाज़ देता है। साउंड इसकी ज़बरदस्त है दोस्तों। आप लेना चाहे तो दोस्त इस स्पीकर को ले सकते हैं दोस्तों। इसकी प्राइस भी इतनी नहीं है दोस्तों।
प्राइस में भी ये कम है दोस्तों, फिर भी ये आवाज़ देता है बहुत ही बढ़िया। देखो दोस्तों, हमारा एम्पलीफायर से कनेक्ट किया हुआ है दोस्तों। ये एम्पलीफायर है, कितने में ये दे रहा है देखो। देखो दोस्तों, ये यहाँ तक ही रखा है आवाज। देखो दोस्तों, कितनी बेस इसकी है, आप सुन लेना। तो दोस्तों, आपको वीडियो मेरा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर पहली बार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें दोस्तों। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।